जेनेटिकाली किसी अच्छी जार माढ़ी छोट जीभ मोटा नाक हाड़े किसी जदि प्रोब्लेम अच्छी डीएनएस कहते कि पॉलीफेला तो गोटे इबुला अच्छी जोटा कि आपंकर छोट आप जीभ जोटा कहती जदि सेटा बहुत परिमाण मोटा हो जाइथिबो एवं किसी जदि कौन ऑब्स्ट्रक्शन अच्छी जेकोसी आदर नाकरे हो कि साइनस हो कि कौटी गोटे जब ऑब्स्ट्रक्शन अच्छी ताहले ये निश्वास जीवार बहुत व्याघात सृष्टि हुए तेणु एगुड़ाक अपरिहार हुए ऑब्स्ट्रक्शन जोटा गोटे कारण यार प्रमुख कारण छोट पिला क्षेत्र हो कि वयस्क लोक क्षेत्र हो तो ये गोटे घुंगुड़ीर गोटे प्रमुख कारण। द्वितीय कथा है जो मैंने मद्यपान ठू आरंभ करी आप कहतु सिगारेट ये सबूर जो मानकर अभ्यास जो मानकर अधिकार होची से क्षेत्र में भी यही गोटे घुंगुड़ी एवं घुंगुड़ी जनित जो समस्या गुड़ाक अधिक परिमाण देखा जाए।